करें मर्द और आरत । मर्द के बीच का फर्क अगर हमें पता ही नहीं होता तो सोचिये कि आसपास सब कुछ कैसा होता दो जिस्म सुलकती आतमाएं अर्मा ख्वाब इश्क ममता साधना घराउंदा और वह सब कुछ होता जो की और कास से अलग होता काश ऐसा होता काश काश मुझे किसी राजकुमार के आने से पहले हकीकत का पिंजरा दिख जाता जिसे मैं तोड़ के बाहर आ जाती और चिला चिला के एलान कर देती कि भेड़ी भेड़ी आ रहे हैं अब क्या अब क्या कट गई औरत मर पर आदमी के बटन तो बराबर सिये हुए हैं प्यास बुझ गई उसकी और हमारी हमारी प्यास पे भी उनकी लगाम है याद है याद है जब नानी मा के घर जाते थे गर्मियों की छुट्ती में तो आम चुराने पे बोलती थी बिना पूछे आम नहीं लोगी हम डर जाते रोने लगते थे और नानी मा जट से अम्रस का ग्लास हाथ में थमा देती और थी ना वो पड़ी बेवकूफ थी ना समझती अरे मर्दों से पूछो कुछ सीखो चाबुक चलाए बिना थोड़ी ना सबक सिखाया जाता है अरे यह तो कल्चर है संस्कृती सभ्यता अरीती र शादी के बाद आजादी मिलने नहीं लुटने वाली है गर बताया होता गर बताया होता तो शायद कितनों की मां बेटी भतीजी दोईती और रत और रत जिन्दा होती हजारों कुहाईशे कहानिया जूला जूलाया करती थी कि एक दिन वो आएगा एक दिन वो आएगा तुम्हारे सपनों का राज कुमार वो ऐसा होगा वो वैसा होगा ना जाने कैसा होगा मैं तूटते तारे के प्राकरतिक और वैज्ञानिक मनसूबों से हटके कुछ और ही समझने लगी प्यार की, दिल लगी की, शुरू करो अंताक्ष्री खेलने लगी मैंने उसे इतनी ज्यादा एहम्यत दी कि खुद के वजूद को ठोकर मार के कब फीचे हटने लगी इसका अंदाजा तक ना हुआ सहेलियों, क्या तुम्हारे साथ भी हुआ ऐसा क्या तुम्हारे सपनों के शीशे भी तूटे हैं बिल्कुल मेरी तरह क्या तुम्हारे रिदै को भी खुचल दिया उस मर्दाने मर्दने बचलन हैं बहुत से तो उंगलिया चाट चाट के चावल चबाते हैं और फिर अपनी वीवी को मारने के लिए भी वही हाथ उठाते हैं इतनी घ्रिना, इतनी घ्रिना, इतना शोशन अपने आस पास देख के मेरे सीने में जैसे सारे बल्ब गुल हो गए हूँ और बाम की दीवारों पे ठैरी दरारे जिनके सीने में दर्द मेरी मा के कफन पे जलती अगर बत्तियों सी तिल मिला रही है और मैं चाहा के भी कुछ नहीं कर सकती हूँ ना उन धुएं के छलों में उसकी सुर्क मुस्कुराहट को ढूड़ने की एक नाकाम कोशिश कर सकती हूँ लेकिन क्या फायदा वो मर्द तो अब भी आजाद है जिसने अपने नए चमकीले जूतों की तरह मेरे मा के मेरे मा की सूरत पे इतनी पॉलिष मली कि अब काले कि रंगो भी अपने काले पन पे शर्म आते हैं पर उस नामर्द को लज्जा नहीं आती गाजर कस्ते कस्ते उसने अपनी आखरी सांसे गिनी थी गाजर कस्ती-कस्ते उसने अपनी आगरी सांसेगिनी थी है । नोचे जाने पे वह आधी कसी गाजर की तरदák विखर गई पिखर गई सूख गई मर गई लाशोंगे धेर हैं से हिंदस्तान में हर कज़वे में हर चोबारे में नीख और मगर तू खामोश है तू खामोश है फुरकत में जीता बरहना जूट जिसके हातों पे लड़के है कफस के दर्वाजे और और नाडे से पहती हैवानियत तू आकाश है तू आकाश है अभी शाप है ऐसी मिट्टी है जिसे जलाके राक कर देने का मन करता है आज मेरी मा तो जिन्दा नहीं पर तुझे जिन्दा देख के ऐसा लगता है कि तेरे जैसे नाजाने कितने ही जिन्दा होंगे और कितने ही अपने जहान में मशरूफ होंग खेर क्या फाइदा तू मर्द है तू मर्द है बल्वान है बलदेव देवता देश भक्त ताकतवर अरे तू ही तो है टैगौर नामा की सबसे बड़ी निशानी है ना जवाब दे दे तेरे सन्नाटे की मदोशाला में मुझे खौक दिखता है तेरी आजादी के पीछे मुझे वो बुर्खा दिखता है जो काश मैंने तुझे दिन रात पहनाया होता ताकि तू जुलस्ता उन आफ्ताब की लख्टों में रक्म कर देती मैं भी तेरे सारे गुना और फिर नींद ले ले लेती चांद की बाहों में के अल्ला और रहीम तुम मुझे कबीर के पास छोड़ा जहाना जात हो ना पात हो ना मा हो ना बाप हो ना अपना हो ना पराया हो फकत अंध सत्त हो जिसमें मैं डूब जाओं जिसमें मैं डूब जाओं झाल झाल